अरे क्या यार भाई, आप सारे दिन इस हैंकी क्लिप रहते हो। भाई पूछ ही मत, पहले तो जुकाम था, अब खांसी भी हो गई। पता ही नहीं। भाई बिल्कुल ऐसा लग रहा है गला छिल गया अंदर से। अबे यार, छींक आ भी नहीं रही है और लग रहा है छींक आ रही है। भाई ये ले चॉकलेट, बड़ी मस्त है। अरे वाह, ये तो मेरी फेवरेट अल्लाह दिखा। बे यार, मुझे तो टेस्ट ही नहीं आ रही, कैसे जुकाम हो गई। अरे यार, ये सबसे बड़ा लफड़ा है ये।